दोस्तों, बदलते मौसम के साथ खांसी जुकाम एक आम समस्या है। खांसी जो है वो बैक्टीरियल या फिर वायरल इन्फेक्शन या फिर एलर्जी साइनस इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है और खांसी होने से गले में दर्द और सूजन आ जाती है, जिससे आपके प्रतिदिन करने वाले कार्यों में बाधाएं आती हैं और आप पूरा दिन परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे कारगर घरेलू नुस्खे जो खांसी से निजात दिलाने में आपकी मदद कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज है गर्म पानी। आप जितना हो सके गर्म पानी पिए, इससे आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सेहत में सुधार महसूस करेंगे। अगली चीज है शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। इसके लिए आप आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए और फिर इस सिरप का सेवन आप दिन में 2 बार करें। आपको खांसी सर्दी जुकाम से काफी राहत मिलेगी। इसके अलावा आप गर्म पानी और नमक के गरारे कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करें। गरारे करने से खांसी जुकाम में बेहद ही राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी में भी आराम मिलता है और यह बहुत ही पुराना नुस्खा और कारगर नुस्खा है। अगली चीज है दोस्तों हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध जो है वो जुकाम में काफी फायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में जो है एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पिए तो आपको तेजी से आराम पहुंचता है, क्योंकि हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं जो इन्फेक्शन से लड़ती हैं और इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। अगली चीज है दोस्तों मसाले वाली चाय। आप चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन करें। ये जो तीनों तत्व हैं, इनको मिलाकर चाय पीने से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। इसके अलावा आप आंवले का सेवन कर सकते हैं। आंवला जो होता है उसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी की मात्रा होती है जो खून के संचार को बेहतर करता है और साथ ही इसके एंटीऑक्सीडेंट्स आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप अदरक के रस में तुलसी मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं और चाहे तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं। यह भी खांसी में बेहद राहत पहुंचाते हैं। एक अन्य उपाय में दोस्तों लहसुन को घी में भून लें और इसे थोड़ा गर्म ही खा लें। आपको खाने में ये जो है थोड़ा बेस्वाद सा लग सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए यह है बेहद ही शानदार है। अगर आपको खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को आप देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, इससे आराम मिलता है। इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट चीज का ध्यान रखें कि आप हमेशा गर्म पदार्थों का सेवन करते रहे। इसके लिए आप सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करते रहे और जहां तक हो सके ठंडे पानी, मसालेदार खाना और कोई भी खट्टी चीज, इन सब का परहेज करें। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको यह जानकारी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।